आप खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं 4 ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर पावर किट का पीसीबी का लेआउट। 4 ट्रांजिस्टर पावर डिजाइन करने जा रहे हैं। ये 3-4 भी लोगों में होगी, एक में नहीं होगी। जितनी होती है डिज़ाइन वो करते हैं, वीडियो बनाते हैं। प्लीज़ आपको सीखना हो तो सारे वीडियो को वॉच करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। शुरू करते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ बनाएंगे 4 ट्रांजिस्टर। ये ट्रांजिस्टर का सिंबल उठाया हमने। इधर रखा और नीचे इसको कॉपी किया, आगे ले गए और कॉपी किया, आगे ले गए, कॉपी करेंगे, आगे ले गए। अब इसको बड़ा करेंगे। ये 120 पे रहते हैं। अब ये करेंगे इसको 0.3175 पे सेट करेंगे इसकी। ये अब कैपेसिटर उठाएंगे यहाँ से 5 mm का। फासला 7.5 mm रख लेते हैं, ये काम हो जाएगा। ठीक है गाइस, ये एक सा आ गया। अब इसको निकालेंगे। आगे ले जाएंगे इसी तरीके से। गाइस ये हम 4 ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर का सर्किट बनाएंगे इंशाल्लाह ताला। एक भी राउंड में तो नहीं बनेगा ये।
अब इसको इसके बराबर कर लेते हैं, 120 है, 110 करके देखते हैं, 110 करके देखते हैं बराबर होता है कि नहीं, थोड़ा सा रह गया। इसको 110 पे रखते हैं और इसको करते हैं ऐसे, ये आ गया, ये आएगा यहाँ पे, और इसका फासला इस तरफ ले आते हैं, वाई सीधा भी रखना पड़ता है आपको। ये पूरा डिजाइन देखिएगा, इंशाल्लाह ताला आपको मजा आएगा, जितने भी लोगों में बनेगा ये पूरा डिजाइन, बहुत प्यारी पावर बनाऊंगी। 4 ट्रांजिस्टर और 300 वाट। देखिए एक सब फासला होगा दोनों साइडों पे, 110 mm पर रखा है मैंने, बिच 110 mm पर रखी है। ओके गाइस, अब इसका काम हो गया तकरीबन फिनिश, यहाँ नीचे रहने देते हैं। ये हमारे एक सीध में और एक से वक्फे में आ गए ट्रांसफर। अब हम लगाएंगे बेरंग, इसके साथ PF लगते हैं, कम लोग लगाते होंगे। ये आपके लगे साइन 471 के लगाने वो लगा सकते हैं, 101 से लेकर 471 PF।
गाइस ये हमारा PFR है और इसको नीचे कर लेते हैं। और उसके बाकी पुर्जे उठाते हैं। ये मैं पूरी डिज़ाइन कर रहा था, मैं सोचा वीडियो बना लेता हूँ, आपके साथ भी शेयर कर लेता हूँ। आप भी बना सकते हो, ऐसे वीडियो देख के बना सकते हो जैसे। मैं ये पॉइंटों में बना रहा हूँ, इसलिए पहले भी अर्ज कर चुका हूँ। जो पॉइंटों में करते हैं सैल भी एक्यूरेट आता है। ये बनता बहुत मुश्किल है डिज़ाइन, बनता बहुत है। ओके गाइस, अब 5 वाट की रेजिस्टेंस उठाएंगे। आप चाहें तो 2 वाट भी लगा सकते हैं, 3 वाट लग जाए, लेकिन आपने वजह 100 मीटर तो नहीं लगाने हैं तो वो आपको 5 वाट ही लगानी पड़ेगी, क्योंकि 150 वाट का ट्रांसफर होता है। 150 वाट का ट्रांसफर, ये 2 मिल के 150 वाट बनाएंगे। एक NPN लगेगा ना, एक PNP, तो वो ये पावर बनेगी 300 वाट का, दोनों से 150 वाट की साइड में जाएगी। ओके गाइस, अब हम डिस्टेंस निकाल लेते हैं 5 वाट की। अब देख लेंगे ये लग सीधी भी है कि नहीं सीधी, बिल्कुल एक्यूरेट है। अब इससे भी ऐसे तक टेस्ट करेंगे। इसी तरीके से इसको भी आगे ले जाएंगे। इसको भी काफी टेस्ट करेंगे। थोड़ा सीड में और PCB का डिजाइन बहुत बनता है। ये हमारी आ गई 4 डिस्टेंस आ गई 4। अब इसके हम कनेक्शन बनाएंगे।
कनेक्शन बनाने के लिए हमें इसका सहारा लेना पड़ेगा सेंटर पर। तो गाइस इतना ऊपर इसलिए रखते हैं बोर्ड को ताकि प्रिंट टूटे ना और मजबूत रहे। ये हमारा गाइस क्लियर हो गया। हम इस साइड पे आ जाते हैं। ये भी हम तकरीबन इसी साइड पे रखेंगे बोर्ड्स। ये भी गाइस हम इसी साइड पर रखेंगे। ओके गाइस, ये हमारा हो गया मुकम्मल। अब हम बनाएंगे इसकी सेंटर वाली लेयर, वो भी इतनी मोटी नहीं चलेगी। इधर से ले जाते हैं हम सेंटर की तरफ आ जाते हैं। ये हमारे नेगेटिव पॉजिटिव वोल्टों की है।
Okay guys, अब आ गई गाइस इसकी बारी। ये हमारे लिए नंबर दोनों आ जाएगी और बार आ जाएगी हमारी नेगेटिव वोल्ट। देखिए क्या करना है, चाहे बार बार जमा कर दें, अंदरों अंदर नेगेटिव कर दें। इसी तरीके से कितनी मोटी लेने हैं हम बता लेते हैं। ओके गाइस, ये हमारे आगे दो स्पीकर B1 B2 B1 B2। ये इस तरीके से बहुत छोटी लगेगी तो ये बना लेते हैं, यहाँ 2 वाट की रेजिस्टेंस लगा देते हैं और छोटी पावर, और ये ऐसे ऐसे भी लग सकती है। सेंटर में स्पीकर वो बनानी आसान है, ये बनानी मुश्किल है। फिलहाल मुश्किल ही बनाते हैं।
ये हमारी जमा आ गई और इधर से हम निकाल लेते हैं नेगेटिव वोल्ट। अगर स्किप कर बनाऊंगा तो मेरी वीडियो को व्यू तो मिलेंगे, लेकिन एक मसला है गाइस, आपको समझ नहीं आएगी कोई। एक मसले का हल करते हैं हम। ये थोड़ा सा इसके नीचे से ले आते हैं। ताकि ये हमारा ड्राइवर दोनों लग जाए एक्यूरेट। और गाइस यहाँ आएगी 1 वाट की रेजिस्टेंस, उसका भी हिसाब निकालना है हमें। 1 वाट कितनी ये बनेगी। ऐसे देख लेते हैं आ सकती है कि नहीं, ऐसे ही आएगी। इसको गाइस कॉपी कर लेते हैं और उधर ले जाते हैं। ओके, दोनों साइडों की सीधी है रेजिस्टेंस। अब गाइस लेयर पे सेट कर लेते हैं। तो mm पे
ओके, ये हमारी इधर सेट हो। दूसरी हम करेंगे इधर सेट। ये अभी इसके साथ उसी तरीके से आएगी इस साइड वाली। इसके साथ ओके गाइस, ऐसे प्रिंट खूबसूरत लगता है। एक मजबूती होती है, ये रजिस्टर्स वगैरह गर्म भी हो जाए तो प्रिंट जलता नहीं है, टूटता नहीं है। ये हमारा हो गया। ओके गाइस, आप होंगे, हमें दीजिए जल्द, मिलेंगे अगली वीडियो में। प्लीज वीडियो को पूरा वॉच किया करें ताकि आपको समझ आ जाए। ये हम बनाएंगे एम्पलीफायर का पूरा डिजाइन, एम्पलीफायर की पावर का। बूस्टर वाली पावर जो होती है ना, बेस वाली पावर, वो डिजाइन करेंगे 300 वाट की, 150 जमा 150। ओके गाइस, हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।